हेलो गाइस, वेलकम टू म्यूजिशियन किड्स। मैंने आपको बोला था कि 5 सब्सक्राइबर्स में हम लोग एक अनबॉक्सिंग का वीडियो लाएंगे। तो आज थैंक यू फॉर 5 सब्सक्राइबर्स। तो आज अनबॉक्सिंग का वीडियो, और आज हम लोग करने वाले हैं अनबॉक्सिंग हेडसेट का। तो लेट्स स्टार्ट। पहले अच्छा डब्बल में है, तो खेलने में बहुत मजा आएगा। गाइस, ये है मेरा हेडसेट। प्लास्टिक से निकालते हैं, इसका अनबॉक्स करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये मेरा हेडसेट, इसको मैं ऐसे रोटेट कर। मेरा तो इलेक्ट्रिक बिल का हरा वाला आया हुआ, वो भी चाहिए। गाइस, अब इसका ये चीज खोलते हैं। वो अपने से होता है, वो अपने से होता है। पहले तो जिससे लिया है उसी वो देना इससे हम लोग यहाँ पे है। स्पीकर से बोल भी सकते हैं। और ये रहा मेरा हेडफोन। लाइन तोड़ के काम। थैंक यू फॉर वॉचिंग। होप यू एंजॉय द शो। प्लीज सब्सक्राइब ऑन चैनल, द बेल बटन। सी यू नेक्स्ट टाइम, बाय।